अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल MLT हब विद कामरान। मैं हूं कामरान। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है वूपिंग कफ। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं इस अहम मौजू को। सबसे पहले जानते हैं कि वूपिंग कफ किसे कहते हैं। वूपिंग कफ एक कंटेजियस बीमारी है, यानी कि ये एक शख्स से दूसरे शख्स में बहुत आसानी से फैल सकती है। वूपिंग कफ को पर्टासिस भी कहते हैं। वूपिंग कफ का जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है तो ये तकरीबन 7 से लेकर 10 दिन तक होता है। पर्टासिस या वूपिंग कफ की बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है, किसी भी शख्स को हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर ये बच्चों को होती है और बच्चों में ये बहुत ख़तरनाक होती है, यहाँ तक कि बच्चों की जान भी ले सकती है और ख़ासकर वो बच्चे जिनकी उम्र 1 साल से कम होती है। पर्टासिस या वूपिंग कफ से बचने का बेहतरीन तरीका यही है कि वक्त पर वैक्सीनेशन हो जाए। जानते हैं कि वूपिंग कफ का इन्फेक्शन किस वजह से होता है? तो ये जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है उसे बोर्डेटिला पर्टासिस कहते हैं। ये बैक्टीरिया जिस खानदान से इसका ताल्लुक है तो उसे अल्कलीजेनेसी कहा जाता है। ये एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। जानते हैं कि वूपिंग कफ की बीमारी एक शख्स से दूसरे शख्स में कैसे मुंतकिल हो सकती है? तो जब भी बीमार शख्स खांसता है या छींकता है तो उसके मुंह से निकलने वाले जो थूक के कतरे होते हैं तो उसमें यह बोर्डेटिला पर्टासिस मौजूद होता है और दूसरे सेहतमंद शख्स में हवा में मौजूद जो इसके थूक के कतरे होते हैं तो उससे ये फैल सकता है, यानी कि मुंतकिल हो सकता है। अभी जानते हैं वूपिंग कफ के अलामात के बारे में कि इसकी अलामात क्या हैं। तो इसमें मरीज़ की नाक बहुत ज़्यादा बहती है, छींकें बहुत आती हैं, मरीज़ को खांसी के दौरे पड़ते हैं, आंखों से पानी का निकलना और आंखों का सुर्ख हो जाना, मरीज़ बहुत ज़्यादा थकता है, मरीज़ को क़ैबी होती है, मरीज़ के चेहरे का रंग नीला पड़ जाना या सुर्ख पड़ जाना, नाक का बंद रहना। मरीज़ जब अंदर की तरफ सांस लेता है तो एक चीख सी निकलती है उसके मुंह से। इसी बुनियाद पर इस बीमारी को वूपिंग कफ का नाम दिया जाता है। अगर कहीं इस बीमारी का इलाज न किया जाए तो इसकी पेचीदगियां क्या हो सकती हैं, ख़ासकर जो बच्चे होते हैं, जो बेबीज़ होते हैं उनमें। तो ऐसे बच्चों में कुछ देर के लिए सांस बंद हो सकता है, बच्चों को नमूनिया हो जाता है, मरीज़ों को झटके आते हैं, दिमाग को नुकसान पहुंच सकता है और हमारे जिस्म में मौजूद रगों को भी नुकसान पहुंच सकता है। तशख़ीस की तरफ आते हैं कि वूपिंग कफ के लिए तशख़ीसी टेस्ट क्या किए जाते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर मरीज़ की तशख़ीस उसके अलामात की बुनियाद पर की जाती है। कुछ ख़ास अलामात होते हैं और पता लगाया जाता है कि ये वूपिंग कफ है। इसके अलावा मरीज़ के नाक से स्वैब लिया जाता है और उसका कल्चर लगा सकते हैं। मरीज़ के गले से, थ्रोट से हम स्वैब ले सकते हैं, उसका कल्चर कर सकते हैं। मरीज़ का अगर हम WBC काउंट देखेंगे तो वूपिंग कफ में WBC काउंट हाई होता है। इसके अलावा चेस्ट एक्सरे भी मरीज़ के लिए हम तजवीज़ कर सकते हैं। कैसे हम खुद को बचा सकते हैं वूपिंग कफ से? तो ख़ासकर उन मरीज़ों से सेहतमंद अशख़ास को या बच्चों को दूर रखना चाहिए जिसे वूपिंग कफ की बीमारी हो, या बीमारी से पहले बच्चों में ख़ासकर वूपिंग कफ के लिए जो वैक्सीन अवेलेबल है वो वैक्सीन करानी चाहिए ताकि वक्त से पहले इस बीमारी से बचा जा सके। अभी आते हैं इलाज की तरफ कि वूपिंग कफ का इलाज क्या है। तो ये हमेशा याद रखें कि जिन बच्चों पर भी शक है कि उन्हें वूपिंग कफ है तो उसे किसी जनरल फिजिशियन के पास लेकर जाएं या बच्चों के जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं उनके पास लेकर जाएं, उनसे इलाज लें और उनके बताए हुए तरीकों पर अमल करें। वैसे इस बीमारी के लिए जो एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं जो कि काफ़ी मुअस्सर भी होते हैं अगर वक्त पर दिए जाएँ, तो वो एंटीबायोटिक्स हैं एरिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन। तो इन तीनों में से कोई भी एंटीबायोटिक आप मरीज़ को दे सकते हैं। वीडियो ख़त्म करने से पहले एक रिक्वेस्ट है। मेरा एक दोस्त है जिसका मैंने पहले भी आपको बताया था, उसने एक व्लॉगिंग चैनल बनाया है, बहुत अच्छा चैनल है जिस पर वो मुख्तलिफ़ किस्म के व्लॉगिंग वीडियोज़ देता है, खाने के हवाले से बहुत अच्छी वीडियोज़ देता है। तो उसके चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आपको उसकी आने वाली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सकें। तो उसके YouTube का जो चैनल है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर सब्सक्राइब करें। उसके चैनल का नाम है जाहिद खान ऑफिशियल व्लॉग्स। तो ज़रूर आप उससे इंजॉय करेंगे। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT हब विद कामरान देखने के लिए। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें,
दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल MLT हब विद कामरान को सब्सक्राइब करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।